हैं जो कि ठेकेदार करते हैं फुटिंग बनाने में। तो नंबर एक अगर मैं बताता हूँ तो जो इसका फुटिंग का जो एक्सकवेशन किया जाता है तो वो उसका जो डेप्थ लिया जाता है वो G+1 के लिए 4 फीट, G+2 के लिए 5 to 6 फीट और G+3 के लिए 7 फीट लिया जाता है। अगर मैं नंबर दूसरा पॉइंट लेते हुए चलता हूँ तो जो उसका मैट जो बनाया जाता है, वो जो सरिया का मैट बनाया जाता है उसमें 10 से 12 mm की सरिया का यूज़ करना चाहिए, 8 mm की सरिया का कभी भी यूज़ नहीं करना चाहिए। अगर नंबर 3 में पॉइंट लेता हूँ तो जो मैट के नीचे जो मैट जब बनाते हैं तो उसके नीचे बहुत से ठेकेदार ईंट का यूज़ करते हैं, ब्रिक्स का यूज़ कभी नहीं करना चाहिए, उसके लिए कवर ब्लॉक का यूज़ करना चाहिए। नंबर 4 जो मिक्सचर क्वांटिटी होती है वो M20 ग्रेड की होनी चाहिए, उससे नीचे नहीं होनी चाहिए, उसमें 28 से 32 लीटर ही पानी यूज़ करना चाहिए, उससे ज़्यादा पानी यूज़ नहीं करना चाहिए। नंबर 5 अगर मैं आपको बताता हूं तो जो क्यूरिंग टाइम रहता है वो 7 से 10 दिन का रहता है, उससे नीचे का कवर नहीं करना चाहिए जिससे कि फर्श पे क्रैक आ जाता है।